5 लाख रुपए की प्रतिबंधित कफ सिरप के साथ बड़े और छोटे मियां गिरफ्तार। सिलीगुड़ी में प्रतिबंधित कफ सिरप के काले कारोबार चलाने के आरोप में इस बार पुलिस के हाथ बड़े और छोटे मियां आए हैं। इस काले कारोबार का खुलासा स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और प्रधान नगर थाना ने किया है। बताया जा रहा है कि गुप्त सूचना पर एसओजी ने प्रधान नगर थाना की पुलिस के मदद से 46 नंबर वार्ड अंतर्गत चंपासरी इलाके से एक घर में अभियान चलाया। इस दौरान घर के अंदर से 2275 पीस प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद हुआ, जिसकी अनुमानित बाजार मूल्य 5 लाख रुपए है। जिसके बाद काले कारोबार चलाने के आरोप में पुलिस ने बड़े और छोटे मियां यानी 2 भाइयों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार भाइयों के नाम विक्रम झा और विनीत झा है। दोनों 3 नंबर वार्ड के गुरुंग बस्ती इलाके के निवासी हैं। पुलिस ने दोनों भाइयों पर एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर आज सिलीगुड़ी अदालत में पेश किया है। पचास 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।